सबसे पहले सभी को मेरा नमस्कार आदाब, और शुरुआत करता हूँ अपनी टूटी फूटी लिखाई से कि मेरे जहन में मुसलसल एक ख्याल आता है। मेरे जहन में मुसलसल एक ख्याल आता है, जो शख्स दिल से निकलता है आखिर वो कहाँ जाता है। कि मेरे जहन में मुसलसल एक ख्याल आता है, जो शख्स दिल से निकलता है आखिर वो कहाँ जाता है। और कहा जाता है कि बिछड़ने के बाद लोग मर जाते हैं, और कहा जाता है कि बिछड़ने के बाद लोग मर जाते हैं। अरे छोड़ो मियाँ, ऐसा कुछ नहीं होता, ये फकत कहा जाता है। और के साथ तेरा हो तो होली भी खेलूं, दिवाली भी मनाऊं। के साथ तेरा हो तो होली भी खेलूं, दिवाली भी मनाऊं। लगे तेरा जोग मुझे और मैं जोगी भी कहलाऊं। के साथ तेरा हो तो होली भी खेलूं, दिवाली भी मनाऊं। लगे तेरा जोग मुझे और मैं जोगी भी कहलाऊं। और तेरी चाहत में इस कदर खो दूं खुद को कि जमाना जगाता रहे और मैं होश में ना आऊं। कि मैं बीता हुआ कल हूं तो उस कल की कहानी बन जा। मैं बीता हुआ कल हूं तो उस कल की कहानी बन जा। मैं बनूं तेरा बाजीराव, तू मेरी मस्तानी बन जा। मैं बीता हुआ कल हूं तो उस कल की कहानी बन जा। मैं बनूं तेरा बाजीराव, तू मेरी मस्तानी बन जा। और तू जान ले मेरे बारे में बेशक सब कुछ, कोई और पूछे तो अनजानी बन जा। और जाहिर है कि इश्क प्यार मोहब्बत तो सभी करते हैं, और जाहिर है कि इश्क प्यार मोहब्बत तो सभी करते हैं। तो इस कदर कर कि फरिश्तों की मुहजुबानी बन जा। तो इस कदर कर कि फरिश्तों की मुहजुबानी बन जा। ऐ ढलते उम्र मुझे फिर से गुस्ताखियां करनी हैं। ऐ ढलते उम्र मुझे फिर से गुस्ताखियां करनी हैं। मेरी मान तो तू फिर से जवानी बन जा। मेरी मान तो तू फिर से जवानी बन जा। ऐ जिंदगी तेरी जिंदगी में कुछ खास बचा नहीं है। ऐ जिंदगी तेरी जिंदगी में कुछ खास बचा नहीं है। दो गज जमीन देख और कब्र की निशानी बन जा। दो गज जमीन देख और कब्र की निशानी बन जा। और जैसा कि मेरा नाम सनम का शायर है, तो मैं जो भी लिखता हूँ अपने सनम के लिए लिखता हूँ। तो एक शेर पेश करता हूँ कि तुम शमशीरों की बात करते हो, हम उसकी नज़रों से घायल हैं। तुम शमशीरों की बात करते हो, हम उसकी नज़रों से घायल हैं। और उसकी धुन बड़ी ही प्यारी लगती है, वो क्या कहते हैं उसे, हाँ वो उसकी पायल है। और शेर सुनिएगा कि इश्क का परचम छूने से पहले ये जान लो मियाँ, ये तुम्हारी जान ले लेगी, ये जान लो मियाँ। इश्क का परचम छूने से पहले ये जान लो मियाँ, ये तुम्हारी जान ले लेगी, ये जान लो मियाँ। और मैं लाख मर्तबा समझा चुका हूँ तुम्हें, एक बार फिर कहता हूँ मेरा कहा मान लो मियाँ। और एक और शेर पेश करता हूँ कि वक्त आने पर तो वक्त बदल जाता है, मुश्किल हालात में हर शख्स बदल जाता है। कि वक्त आने पर तो वक्त बदल जाता है, मुश्किल हालात में हर शख्स बदल जाता है। और बात करते हो ज़माने की तुम, दुआ कबूल ना हो तो इनका खुदा बदल जाता है। दुआ कबूल ना हो तो इनका खुदा बदल जाता है। और एक और शेर पेश करता हूँ कि जो अब तक हुआ नहीं अब वो करना पड़ेगा, यानी खुद के हालातों से अब लड़ना पड़ेगा। कि जो अब तक हुआ नहीं अब वो करना पड़ेगा, यानी खुद के हालातों से अब लड़ना पड़ेगा। और ये दुनिया मुझे याद नहीं करती शायर, अब याद आने के लिए मुझे अब मरना पड़ेगा। और लास्ट एक शेर पेश करता हूँ कि खुशबू तेरा नाम है या फूलों का तेरा बगीचा है। कि खुशबू तेरा नाम है या फूलों का तेरा बगीचा है। काश मेरा घर सामने हो जहाँ तेरा दरीचा है। दरीचा मतलब खिड़की, जिनको नहीं पता उनके लिए। कि खुशबू तेरा नाम है या फूलों का तेरा बगीचा है। काश मेरा घर सामने हो जहाँ तेरा दरीचा है। और मैं चाहता नहीं तुझसे नजरें चुराना, मगर मसला ये है तेरी खिड़की से मेरा मकान काफ़ी नीचा है। और एक गज़ल के एक शेर,
कि हम आपकी फिक्र मुसलसल करते हैं, पर आपको हमारी याद एक दफा ना आए। कि हम आपकी फिक्र मुसलसल करते हैं, पर आपको हमारी याद एक दफा ना आए। देखो हमसे जरा अदब से पेश आया करो, वरना कहो तो हम मर जाएं। देखो हमसे जरा अदब से पेश आया करो, वरना कहो तो हम मर जाएं। और मान चुके हैं तुम्हारे शहर को मुल्क अपना, और मान चुके हैं तुम्हारे शहर को मुल्क अपना। अब तुम ही बताओ अपना मुल्क छोड़कर हम किधर जाएं। लास्ट कि कौन कहता है कि शायर बनने के लिए दिल का टूटना जरूरी है? कौन कहता है कि शायर बनने के लिए दिल का टूटना जरूरी है? मुझे तो मेरे सनम ने शायर बना रखा है। बहुत बहुत शुक्रिया।